ये लो भाई, चेक करो। ये मेरे पास आया था आईफोन 15 प्रो मैक्स। तो भाई इसका जो प्रॉब्लम है देख ही सकते हैं, इसका बैक पैनल पूरा टूटा हुआ है। तो भाई इस वीडियो में इसका बैक पैनल चेंज करेंगे। तो भाई वीडियो बहुत ही बेहतरीन होने वाली है। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। देख सकते हैं इसका जो बैक पैनल है भाई, वो पहली बार निकल रहा है। तो आपको इसका जो बैक पैनल है वो निकालने के टाइम आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि आईफोन 15 प्रो मैक्स का है भाई। क्योंकि इसका जो बैक में ग्लास में है ना, पूरा वायरलेस दिया हुआ है। और जिस तरह से पहले का बैक ग्लास निकलता था, ग्लू में लगा रहता था, उस तरह से अभी नहीं दिया है। तो अभी देख सकते हैं इसके नीचे जो है ब्लैक पन्नी दिया है और इसमें एक गम लगा हुआ है भाई। बहुत ही हार्ड है ये। और ये जो भाई ब्लैक पन्नी है इसके नीचे, ये बहुत ही हार्ड है, इसका ग्लू है। और इसको आपको आराम से निकालना होगा, क्योंकि इसके बैक ग्लास में ही इस जो ब्लैक पन्नी में वायरलेस पूरा दिया हुआ है भाई। इसका बैक फ्लैश केबल भी इसी में दिया हुआ है। तो इसको हम आपको दिखाएंगे, एकदम आसानी से और बेहतरीन तरीके से इसको निकालेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और इसका जो वायरलेस है भाई, ये भी साथ में आया है। तो इसका बहुत सारे लोग क्या करते हैं, आईफोन 15 प्रो मैक्स का अगर आपको पता है तो आप तभी इसको खोलें। इस वीडियो में आपको एंड तक देखेंगे तभी आपको पता चलेगा आईफोन 15 प्रो मैक्स का वो बहुत ही आराम से निकलता है, आसानी से। बस आपको आराम से इसको निकालना है, आराम से हीट करना है, ज़्यादा हीट भी नहीं देना है। आपको हल्के हाथों से हीट करना है और हल्के हाथों से इसको निकालना है। और सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है आपको, ये ऊपर वाला साइड जितना है वायरलेस के ऊपर कैमरे के पास तक, सबसे ज़्यादा ख्याल आपको यहीं पे रखना है, ध्यान रखना है। क्योंकि यहाँ पर एक वायरलेस का पत्ता है जिसमें कि फ़्लैश केबल भी दिया है साथ में, और सेंसर भी दिया है साथ में, और इसका वायरलेस भी साथ ही में है एक ही केबल के साथ। तो भाई आपको यहाँ पर बहुत ही आराम से निकालना है। और बाकी नीचे का जो उसका हिस्सा है वो आप आराम से निकाल सकते हैं, बस हीट करके धीरे धीरे से। इसका जो ग्लू है वो बॉडी से नहीं पकड़ा है आईफोन के, बस उसका जो ग्लू है वो बैक ग्लास से ही पकड़ा हुआ है। तो इसमें जो पन्नी है वो बैक ग्लास को पकड़े हुए है, और पन्नी जो है वो मोबाइल को पकड़ा हुआ है। तो आपको यहाँ से आराम से निकालना है, वायरलेस में कोई दिक्कत नहीं है। तो भाई इसका हम पूरा बैक ग्लास बाहर निकालेंगे। तो भाई इसको निकालते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं। अगर किसी भाई को भाई आईफोन का ओरिजिनल पार्ट चाहिए, आईफोन का कोई भी मॉडल है, तो भाई किसी भी भाई को कोई भी काम कराना है तो भाई एक बार ज़रूर कांटेक्ट करें। नंबर आपको हमारा जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो भाई इसका 15 प्रो मैक्स का हम बैक ग्लास निकालेंगे। और अगर आपके पास भाई आईफोन का कोई भी मॉडल है, बैक ग्लास चेंज कराना चाहते हैं, तो भाई एक बार ज़रूर कांटेक्ट करें। नंबर आपको जो हमारा है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलो भाई इसको निकाल लेते हैं, पूरा क्लीन करते हैं, फिर हम नया लगाएंगे बैक ग्लास, वो हम आपको दिखाते हैं। तो भाई वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, तभी आपको समझ में आएगा आप आईफोन का कोई भी मॉडल का बैक ग्लास आराम से निकाल सकते हैं।
हाँ। चलो ठीक है, काम बिल्कुल। चलो ठीक है समझ। हेलो। हाँ हेलो पापा। तो भाई चेक करो, हमारा जो आईफोन 15 प्रो मैक्स का था, हमने बैक कवर जो है बैक ग्लास पूरा निकाल दिया है। तो अब इसको हम अच्छे से क्लीन भी कर दिया है और थोड़ा बहुत क्लीन कर देते हैं, फिर हम इसमें नया बैक ग्लास लगाएंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। अब इसमें हम नया बैक ग्लास लगाते हैं। तो देख सकते हैं हमने अच्छे से क्लीन किया है। अब इसमें हम बैक ग्लास भी फटाक से लगा लेते हैं। हमने इसमें ग्लू लगा दिया भाई। तो देख सकते हैं हमारा जो बैक ग्लास है 100% फिक्स जो किया है, एकदम 100% ओरिजिनल फिक्सिंग हुई है भाई, क्योंकि अच्छे से क्लीन किया और अच्छे से हमने इसको निकाला है। तो आप भी अगर आपका भी मोबाइल में कोई भी बैक ग्लास टूटा है तो भाई एक बार जरूर कांटेक्ट करें। नंबर आपको हमारा जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देख सकते हैं इसमें अभी हम टेप लगाएंगे और इसको 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। और उसके बाद भाई इसकी जो फिटिंग आएगी देख सकते हैं सेम सेम ओरिजिनल ही आएगी, जैसे ओरिजिनल लगा हुआ था भाई सेम सेम आएगा। कोई भी दिक्कत कोई भी डिफरेंट नहीं आएगा। तो चलो भाई, उम्मीद करेंगे आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो भाई वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो भाई वीडियो को लाइक करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें भाई। मैं 2 बार इसलिए बोल रहा हूँ ताकि भाई आप तक वीडियो हमारी पहुँच सके। तो भाई देख सकते हैं अभी हमारा जो 15 प्रो मैक्स का था, हमने बैकडोर चेंज कर दिया है। तो आपके पास भाई कोई भी मॉडल है, कोई भी फ़ोन है, कोई भी दिक्कत है भाई, एक बार जरूर कॉन्टैक्ट करें। आपको वारंटी के साथ काम करके दिया जाएगा। तो भाई वीडियो को लाइक करें भाई, फिर से चैनल को सब्सक्राइब कर लें यार। तो चलो भाई, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।